सर्दी, खांसी, जुखाम, फेफड़ों और गले में जमा हुआ बलगम तुरंत बाहर निकलेगा। दोस्तों, ऐसा उपाय आपको बता रही हूँ। अगर आपको अभी अभी सर्दी जुखाम हुआ है तो भी आपका एकदम ठीक हो जाएगा। और काफ़ी समय से अगर आपको कफ जमा हो गया है गले में या फेफड़ों में तो भी आपका कफ 3 बार में पूरा बाहर निकल जाएगा। ऐसा खास उपाय आपको बता रही हूँ दोस्तों, बिना पैसे का और बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद 100% कारगर उपाय आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको भी ऐसी समस्या है ना तो आप इसे 3 दिन जरूर आजमा कर देखना, आपको बेहद इससे फ़ायदा मिलेगा। तो इस नुस्खे के लिए हमें दोस्तों कुछ भी बाहर से खरीद कर लाने की ज़रूरत नहीं है। अमरूद का जो पेड़ होता है ना, इसको पेरू बोलते हैं, जामफल बोलते हैं, मेरे यहाँ इसको खासकर अमरूद ही बोला जाता है। और उसी की ये पत्ती है। आपके यहाँ इस पेड़ को किस नाम से जानते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना, जिससे कि सभी को इसकी जानकारी हो और ज़्यादा से ज़्यादा इस नुस्खे का फ़ायदा उठा सके। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जामफल की पत्तियाँ ले लेनी है। एक बार में आप जैसे पत्ती ज़्यादा बड़े साइज़ की हैं तो 3 पत्ती का इस्तेमाल करेंगे, और थोड़ी सी छोटे साइज़ की हैं तो 5 पत्ती तक आप ले सकते हो। सबसे पहले आप जब भी पत्तियों को तोड़ कर लेंगे तो धोकर पानी से अच्छे से साफ करें। कुछ देर के लिए इसको पानी में ही डालकर छोड़ दें। पानी में डालने से जो है ये फ़ायदा होगा दोस्तों कि इसके ऊपर जितनी भी धूल मिट्टी जमी है वो पूरी फूलकर साफ़ हो जाएगी और पत्तियाँ एकदम साफ़ हो जाएंगी। आपको भी बिल्कुल अच्छे से इन्हें धोकर और फिर ही आपको नुस्खा तैयार करना है। धोने के बाद में साफ पानी में डालकर आप इसके इस तरह से टुकड़े तोड़ लें। इन पत्तियों का जो टेस्ट होता है ना वो कसेला होता है, लेकिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। जो अमरूद होता है ना उसके फ़ायदे सभी जानते हैं और बहुत अच्छे से खुश होकर सभी खाते हैं, लेकिन आपने कभी ये नहीं सोचा होगा कि अमरूद जो है ना, अमरूद से ज़्यादा विटामिन्स इसकी पत्तियों में होते हैं दोस्तों। तो ये बात आप खासकर ध्यान रखें, ये बहुत सारी बीमारियों के लिए और सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो आपको अगर सर्दी जुखाम ठंड से परेशानी है, कफ जमा हुआ है गले में या छाती में, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करके देखना। अगर बहुत टाइम से भी आपके फेफड़ों में कफ जमा हुआ है तो आप इसे कुछ दिन लेकर बिल्कुल छुटकारा पा सकते हैं। और जिनको बार बार कफ की समस्या होती है ना उनके लिए भी ये फ़ायदेमंद है अगर इसकी पत्तियों की चाय बना कर ली जाए। तो हमने यहाँ पे पत्तियों को इस तरीके से तोड़ा है, इसके बीच में जितनी भी सीख के जैसी जो डंडी रहती है ना इनको भी हमने हटा दिया है, क्योंकि ये ज़्यादा कसेली होती है, इनका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है। अब इस नुस्खे को बना लेते हैं। सबसे पहले आपको एक इस तरह का बर्तन लेना है जिसमें आप चाय वगैरह बनाते हो, और उसमें आपको 1 गिलास फुल भरकर पानी डालना है, यानी कम से कम 200 ml पानी ले लेना है। पानी में अच्छे से बॉयल आने देना है। और उसके बाद में आपने जो पत्तियाँ ली है ना, यहाँ पे मैंने 3 पत्तियों का इस्तेमाल किया है, पत्तियाँ बड़े साइज़ की थी। अगर छोटी हो तो 5 ले लें, नहीं तो 3 पत्ती जो है एक बार के लिए काफ़ी है दोस्तों, इससे ज़्यादा ना लें। अब इसके बाद में इसके अंदर हमें और क्या ऐड करना है तो यहाँ पे मैं आपको सारी चीज़ें दिखा देती हूँ। 2 लेंगे हरी इलायची, जो हरी इलायची होती है ना वो लेनी है आपको। इसके साथ में 2 लौंग लेनी है आपको, और 3 इसके अंदर हम लेंगे यहाँ पे काली मिर्ची। आप काली मिर्ची 3 से 5 तक इसके अंदर डाल सकते हो। काली मिर्ची जो है गले और फेफड़ों के कफ के लिए बहुत अच्छी है। और साथ में हमने आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, अदरक को भी धोकर इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद में क्या करना है, गैस का फ्लेम कम कर देंगे जब इसमें उबाल आने लग जाएगा। और यहाँ पे जो चीज़ें हमने ली थी ना, मसाले लिए थे, वो सारे हमने अच्छे से कूट लिए हैं और उसके बाद में डाले हैं। अब ये मसाले इसके अंदर डालने के बाद में आप आंच को थोड़ा सा बढ़ा दें और इसको आपको कम से कम 5 मिनट तक लगातार पकने देना है। अब बात आती है यहाँ पे मीठा ऐड करने की, तो आप इसमें ना मिश्री ऐड कर सकते हैं ना चीनी ऐड कर सकते हैं। आप इसमें शहद और जो गुड़ होता है उसका इस्तेमाल करेंगे। अगर आप गुड़ डाल रहे हैं, क्योंकि हमेशा शहद घर में नहीं मिलता है तो लाने की ज़रूरत नहीं है, सर्दियों के मौसम में गुड़ जो होता है वो हर घर में मिल जाता है। तो आप अपनी पसंद के अनुसार जितना मीठा आप लेना चाहते हैं ना इसके अंदर गुड़ डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे गुड़ की 1 बाइट इसके अंदर डाल दी है। और अगर आपको इसके अंदर शहद मिक्स करना है तो अभी आप कुछ भी ना डालें, जो मसाले आपने डाले हैं उनको अच्छे से पका कर ले लें। गुड़ हमने एकदम लास्ट में डाला है जब इसको अच्छे से पका लिया था, बस अभी इसको थोड़ा सा पकाएंगे हम, जितना कि जैसे
हमने ये 200 ml डाला था और 100 ml के आसपास बच जाए, बस इतना पकाने के बाद में गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और फिर इसको हम थोड़ी सी देर ऐसे ही ढक देंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा गर्म तो लेने में सही नहीं रहेगा। थोड़ी सी देर यानी 2-3 मिनट के लिए छोड़ दे। जब इसका हल्का सा टेम्परेचर कम हो जाए ना, गर्म रहना चाहिए, बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए, ये आप ध्यान रखें। इसको आपको गरम गरम ही लेना होता है, तभी आपको ये फ़ायदा करता है। तो ये जो मसाला बचा है इसको हम फेंक देंगे, या फिर आप दोबारा इससे एक बार सेम सामग्री से बनाकर ले सकते हो और भी कुछ भी इसमें ऐड करने की ज़रूरत आपको नहीं है। अब जिनको शहद डालना होता है ना, वो उस समय गुड़ नहीं डालेंगे, यहाँ पे आपको शहद मिक्स कर लेना है। जब ये हल्का सा इसका टेम्परेचर कम हो जाएगा, एकदम ज़्यादा गर्म में ना डालें, और फिर आप इसको गरम गरम पिए। अब जिनको पुराना कफ जमा है ना, वो इसको बनाकर सुबह सुबह ले सकते हैं एक बार दोस्तों। और अगर आप चाहें इसकी क्वांटिटी कम कर दे, जितने मसाले हमने डाले हैं और पत्तों की क्वांटिटी कम करके, आप इसे मतलब ये समझिए कि जो हमने एक बार में बनाया है ना, इतनी सामग्री में आप सुबह शाम 2 बार बनाकर भी ले सकते हो। क्योंकि किसी किसी को क्या है, कफ के कारण रात में ज़्यादा तकलीफ होती है, तो वो इसको शाम को भी बनाकर ले सकते हैं, एक बार लेते हैं तो। और नहीं तो सुबह सुबह आप लेंगे ना, आप देखेंगे आपका कफ जिस दिन आप इसे लेंगे ना, उसी दिन से निकलना, जो पुराना जमा हुआ कफ है वो शुरू हो जाएगा दोस्तों। और जिनको अभी अभी हुआ है उनको तो सिर्फ 3 दिन लगातार लेना है, और पुराना कफ है वो 7 दिन ले लें। और जिनको भी ये समस्या है ना दोस्तों, वो कुछ दिन गर्म पानी पीने के लिए इस्तेमाल करें, गरम गरम खाना खाएं, क्योंकि ऐसा करने से कफ जल्दी निकलेगा। आप ठंडे पानी से यानी नॉर्मल पानी से बचे, हल्का सा गुनगुना पानी पीने के लिए इस्तेमाल करें तो जल्दी फ़ायदा होगा। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आए ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले, क्योंकि ये समस्या आजकल बहुत ज़्यादा हो रही है। वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना नुस्खा कैसा लगा, और चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।